हाय दोस्तों, म्यूजिक सिस्टम का शौक तो आपको भी ज़रूर होगा, मुझे भी है। लगभग 6-7 साल से मैं इस गाड़ी के अंदर जो सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ उसमें कई बार मैंने चेंजेस किए हैं इम्प्रूवमेंट्स के लिए, लेकिन फिर भी कभी कभी मुझे ऐसा लगा इसमें कि कहीं कोई दिक्कत थी। मेरे स्पीकर्स में नॉइस आया करती थी, कभी हॉर्न दबा रहा हूँ तो भी कुछ नॉइस आती थी, तो फील होता था कि कहीं ना कहीं कोई दिक्कत है। म्यूजिक सुनने में अच्छा था बट ओवरऑल कहीं ना कहीं शक रहता था कि क्या कोई इशू है इसके अंदर। तो एक बार मैंने एक शॉप पे विजिट किया था, गुरप्रीत सिंह जी हैं, उनसे मैं मिला। मैंने भैया को बताया कि मुझे ऐसे ऐसे प्रॉब्लम मिलती है हमेशा अपने सिस्टम में, मैंने कई बार अपडेट कराई हैं चीज़ें उसके बाद भी। तो जब उनको दिखाया ना मैंने सिस्टम, उन्होंने कुछ ऐसे चेंजेस किए हैं वायरिंग में जिससे सिर्फ वायरिंग के चेंजेस से मेरे सिस्टम की जो साउंड क्वालिटी है वो 1.5 गुना हो गई। आउटपुट भी बढ़ गई, क्लैरिटी भी बढ़ गई, उसके अलावा जो सराउंड साउंड इफेक्ट आता है वो आ गया, और ओवरऑल जो मतलब साउंड निकल के आया ना, मुझे अपनी गाड़ी से अच्छा सिस्टम फिर किसी गाड़ी में नहीं सुनने को मिला। चाहे मैंने वो 20 लाख रुपए की जो गाड़ियां आ रही हैं बोस के सिस्टम बताते हैं, वो भी इसके सामने मुझे फेल लगते हैं। तो मैं चाहता हूँ एक बार आपको भी उस शॉप पे लेके चलूँ और दिखाऊं कि उनके पास क्या क्या अवेलेबल है, और इन फ्यूचर अगर आप अपने गाड़ी में म्यूजिक सिस्टम अपग्रेड करना चाह रहे हो तो आप आके यहाँ विजिट करो, मिलो और देखो, क्या पता आपकी जो भी जरूरत की चीजें है वो यहाँ फुलफिल हो जाएं। इस शॉप की लोकेशन काफ़ी इजी है। ये वीरेंद्र नगर पेट्रोल पंप और दिल्ली हाट के अपोजिट है। ये जनकपुरी में ही आता है एरिया। ये काफ़ी फेमस दुकान है, आपको इजीली मिल जाएगी अगर आप इधर आते हैं तो दोस्तों मैं आज आ गया हूँ बिंद्रा मोटर्स पे, और गुरप्रीत भैया हैं मेरे साथ, जिनकी वजह से मेरी गाड़ी का जो सिस्टम है उसका साउंड आउटपुट बहुत अच्छा हो गया था। तो मैं थोड़ा सा इनसे सजेशन भी लेना चाहता हूँ। मेरा कोई फ्रेंड है या मेरे कोई फैमिली में है, उसको अपने कार में म्यूज़िक सिस्टम अपग्रेड कराना है, तो आज की डेट में इनके पास क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, और मेरी गाड़ी में जो इन्होंने वायरिंग वगैरह लगाई थी वो भी मैं चाहूँगा एक बार आप ज़रूर दिखाना भैया। तो एक बार थोड़ा सा आप मुझे दे दीजिए इस टाइम पे क्या चीज़ आपके पास बेस्ट अवेलेबल है, अगर मैं म्यूज़िक सिस्टम अपग्रेड करना चाहूँ अपना या अपनी फैमिली में किसी का, या जो भी दोस्त मेरे इस वीडियो को देखने वाले हैं। पहले तो थैंक यू सो मच भैया, आपने अपने चैनल पे मेरे को इंट्रोड्यूस किया। मेरा नाम गुरप्रीत है और मेरी शॉप का नाम है बिंद्रा मोटर्स। तो भैया जब पहली बार मेरे पास आए थे तो उनकी एक प्रॉब्लम थी कि मैंने सिस्टम तो लगा रखा है बट मेरी गाड़ी में नहीं छोटी सी रैटलिंग की और एक नॉइज़ का इशू है कार में। जब मैं साइन इन करता हूँ कैबिन अपना, मतलब बिल्कुल बंद करता हूँ आवाज़, ये प्रॉब्लम थी। पहले हम म्यूट पे भी करता था तो भी उसमें आवाज़ आती थी म्यूट पे भी उसमें। तो सबसे पहले क्या काम होता है कि सबसे पहले जो कस्टमर प्रॉब्लम लेके आए ना उसका एक सोल्यूशन देना चाहिए उसको। ये नहीं कि प्रोडक्ट दे दो उसको, वो चीज़ नहीं होती। उसकी प्रॉब्लम समझो, क्या प्रॉब्लम फेस करें जो भी कस्टमर हो। ये तो चलो भैया से तो अब तो घर वाली बात है, लेकिन क्या है कि एज अ कस्टमर उनकी जो प्रॉब्लम थी ना पहले हमने वो रेक्टिफाई करी, उसके बाद उनको लगा तो फिर उन्होंने आगे प्रोडक्ट हमसे परचेज करी या मैंने अपग्रेड भी किया, जो भी करा वो बाद में करा हमने। सबसे पहले काम यही होता है कि पहले कोई जो प्रॉब्लम आती है उसका सोल्यूशन होना चाहिए। उसका सोल्यूशन किया, क्योंकि जो वायरिंग थी वो थोड़ी मेसी थी तो उसको थोड़ा सॉर्टेड वे में करा। अब थोड़ा मुझे उसमें डर भी लगता था कि कोई शॉर्टेज ना हो, कोई फायर ना हो। तो पहले जो वायरिंग हो रखी थी मैंने 2-4 जगह मैं ऑलरेडी विजिट कर चुका था। आप लगा लो मैं शायद आप 5वीं दुकान होगी जहाँ पे मैं आया हूँ, लेकिन फिर भी मेरा इसके बाद मेरे को आगे कहीं नहीं अब जाना पड़ता। लगभग 1 या 2 साल हो गए मैं आपके पास आ रहा हूँ। और कंटिन्यूस होता है, एक काम करने का एक वे और एक तरीका होता है। जब तक उस तरीके से आप रूटिंग नहीं करोगे ना तो उसमें कोई ना कोई आपकी प्रॉब्लम आएगी सेटअप के अंदर, क्योंकि इलेक्ट्रिकल सेटअप होता है उसके अंदर मेन हमें पावर केबल भी देनी होती है, ग्राउंडिंग भी करनी होती है, तो शॉर्ट सर्किट होने का चांस हो जाता है। प्रॉपर फ्यूज़ के साथ हो हर चीज़ तो कोई दिक्कत नहीं आती। आप जितनी मर्जी हैवी से हैवी इक्विपमेंट्स लगाओ कार में, कोई दिक्कत नहीं आती है। सारा खेल ही वायरिंग का होता है, ये होती है बात। ब्रांडेड के अंदर ये आती है OFC वायरिंग स्कॉशी की, ठीक है। 6 गेज की वायरिंग किट होती है, इसमें प्रॉपर बैटरी वायर होती है, एक RC लीड होती है, ग्राउंडिंग के लिए इसके अंदर एक वायर होती है, प्रॉपर फ्यूज़ होता है। कल को कोई मिस हैपनिंग होती है सबसे पहले फ्यूज़ होता है। फ्यूज़ एक सबसे मेजर रोल मतलब एक अच्छा रोल प्ले करता है आपके सेटअप के अंदर। मेरे साथ हो चुका है एक आध बार, जो है मेरा फ्यूज खराब होता है। कभी कोई सेटअप में दिक्कत आती है तो पहले फ्यूज ब्लो होता है, तो फिर एक बार मैंने आपसे भी चेंज करवाया था। मेरा पुराना जो लगा फ्यूज का काम यही होता है कि अगर कोई मिस हैपनिंग हो जाए, कोई बैक करंट आए तो उसके अंदर वो ब्लो हो जाए, आपकी गाड़ी पे कोई लोड। अच्छी क्वालिटी का लगवाऊंगा तो फिर उसमें दिक्कत आने के चांस वैसे भी बहुत कम होंगे। बिल्कुल वही बात होती है। उसके अलावा फिर भैया इससे भी इसके ऊपर फिर सारे ऑप्शंस आते हैं, सारी वैरायटी होती है वायरिंग्स की।
तो ये भी आई थिंक ब्रिटिश ब्रांड है। हाँ जी, ये वाइब की वायरिंग मिल जाती है, प्राजो की प्राजो। ये फ्यूज काफी हैवी गेज का अल्फा 1 की वायरिंग है, बहुत हैवी क्वालिटी। अल्फा 1 ये कुछ अलग ही लगा। ये मोनो के लिए हम ज्यादातर यूज करते हैं। अच्छा, मोनो है आपके क्योंकि लिए। इसके अंदर काफी बड़ा फ्यूज दे रखा है। और ये मैंने लगवाई हुई है हाँ जी, भैया ये आपसे, लगवाई है। सर्विन रेगा की वायरिंग ये बहुत मैंने अच्छी लगवाई वायरिंग थी है। भैया से। बहुत अच्छी वायरिंग है, इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। मैंने अभी तक इससे बेस्ट नहीं देखी थी जो अभी लगाई है मैंने। इसके अलावा ये और भी है, ये साउंड ऑडियो। साउंड ऑडियो। ये बेसिकली क्या होता है, अगर अच्छी वायरिंग पे आप इन्वेस्ट करोगे ना तो आपके सेटअप पे लोड वगैरह नहीं आएगा, एम्पलीफायर की लाइफ रहेगी, हमिंग के इशू नहीं आएंगे। तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो आती है ना, प्रॉब्लम्स आती है, वो वायरिंग के ऊपर ही सारा डिपेंड करता है। लोग स्पीकर्स पे तो अच्छा पैसा खर्चते हैं, बट वायरिंग पे कहीं ना कहीं वो कंजूसी कर देते हैं। वो कहते हैं वही 600-700 की वायरिंग चल जाएगी, बट वो ऐसा होता नहीं है। ये चीज़ होती है। इसके साथ इसके मैचिंग की स्पीकर केबल डलती है, 16 गेज की सारी स्पीकर केबल डलती है, तो तभी सेटअप की क्वालिटी भी आती है और ये जो इश्यूज होते हैं वो भी रिजॉल्व हो जाते हैं। ये चीज़